नमस्कार दर्शक बंधु तो कृषि ओडिशा 2021 आज आम आउट स्टल आसी पहुँची जाइए जमीक आपने देखिपे धला घुषुरी तेज ता विषय डिटेल्स भाई बर्तमान आमको बुझेबे सब किसी तथ्य कहे तेज प्रथमत आपको बहुत बहुत स्वागत आप नाटा कौट आठी से चिपलीमारू आसपन देखिपे मुझे बर्तमान कैमेरामैन को कहली देखा धला घुषुरी तेज जब कहवा ये धला घुषुरी विषय डिटेल्स कौन आम जो नर्माल घुषुरी घुषुरी केमी कौन रोचे नर्माल घुषुरी अपरिष्कारिया जगह से विस्तारित कै आम यही घुषुरी गुड़ाक यहाँ हूँ लार्ज व्हाइट याक्सार घुषुरी यार ग्रोथ भी बेसी यार मांसपाई यार जदि कहवा केते वेट केते वेट मंडीरा गोटे मंडीरा 250 रु 300 किलो पर्यंत आ गोटे माई 225 रु 250 पर्यंत केते दिन लगे टोटल बढ़े टोटाल गोटे वर्ष में गोटे क्विंटाल 10 किलो लेखा बढ़ी पारे 110 केजी पाखा तो ये आप देखिए गोटे वर्ष में मैंने गोटे छोट छुआ घुषुरी पाखापी वर्षे जब आप लाण पालन कर 110 केजी पर्यटन होती जदि कहवा जदि जन चाहूँ कौटी मिल चिपलीमा संबलपुर में भी अवेलेबल मिल राउरकेला सेक्टर 2 भी अवेलेबल मिल याली कटक भी मिल रायगड़ा भी अच्छी यार फार्म अनेक अनेक जगह जदि कह केमती प्रॉफिट आते केमती कौन प्रॉफिट कहले या दाना कम देगी माने प्राकृतिक जिनस माने घास है कोबी पत्र है सड़ा टमाटो है नष्ट होता कुकुड़ा है युवाक खाद्य खाई आम दाना खर्च से पड़े आप देखिपे जो धला घुषुरी तेज जब भाई कहवा जब नुआ युव चाषी कर बहुत लोग जानवा चाहिए केमती कौन तार प्रोसेस मेथड केमती कौन व्यवस्था प्रोसेस मेथड नहीं ट्रेनिंग सेटा निजर कृषि हाँ कृषि अधिकारी जड़ाई कौन कर ट्रेनिंग नुआ जो मैंने चाहते कौन फैसिलिटी एमती किसी ना माने प्रधानमंत्री ये गोटे स्कीम अच्छी लेडीज मैंने पार्टिसिपेट करेंगे 50% माने सब्सिडी मिले आउ जेन्स तेज भाई कहले प्रधानमंत्री उद्योग योजना गोटे अच्छी जो आपने रेजिस्टर करेंगे कृषि उद्योग योजना जो लेडीज मान पाखापी 50% डिस्काउंट मिल जाऊँगी आउ ये मेन्स बा जेन्ट्स मैंने जब कर 30 ରୁ 40% डिस्काउंट मिलूँ तेज जो मैंने करने चाहते केते बड़ जगह दरकार जब धला मिनिमम के स्टार्ट कर प्रथम तो आम 2टा स्टार्ट तेज 2टा फीमेल मेल गोटे माई माने गोटे मंदिरा गोटे देखा गले फार्म अच्छी आम 10टा माई आउ 2टी अंडिया अच्छी जहाँ हूँ चार याक्सार टू पड़ा ना याक्सार ग्रोथ मांस भी ठीक यार ग्रोथ जल्दी हमसेटा जल्दी ग्रोथ हम धीरे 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 ग्रोथ दिन मैच्योरिटी लगे मैच्योरिटी 2 वर्ष गोटे वर्ष मिनिमम 90 किलो 80 किलो एमती जहाँ भी तो 20 कम रहे ये आप देखिपारे से चिपलीमारू छुआ अच्छा हामसार छुआ दुटा ब्रिड पाखापाखि रोचे फास्ट आरंभ स्टार्ट कर मिनिमम कहले स्टार्ट कर अबिका अच्छी 12 माई
ଛୁଆ ଗୁଡ଼ାକ ମିଶିକି କେତେ ବର୍ଷ ଭିତରେ ଗୋଟେ ବର୍ଷରେ ଏମାନେ 2 ଥର ଜନ୍ମ କରିବେ। କେତେଟା ଥରେ କେ 10 ତ ଏଇଠି ଆପଣମାନେ ଦେଖିପାରିଲେ ଯଦି କହିବା ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏଠି ଆପଣ ଯଦି ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଟ୍ରେନିଂ ଆଉ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟର ଯେମିତି ରହୁଛି ଭାଇ କହିଲେ ଆଉ ଯଦି କହିବା ଆପଣ କେତେ ଦିନ ଟ୍ରେନିଂ ନେଲା ପରେ ଗାଇଡ଼ଲାଇନ୍ରୁ ପ୍ରୋସେସ୍ କେତେ ଦିନ ଟ୍ରେନିଂ ନେଲେ ଆମେ ଟ୍ରେନିଂ ନେଇନୁ ମୁଁ ସେଇଠି ସର୍ଭିସ୍ କରେ LIC ସାର୍ଙ୍କଠୁ ସେଇଟା ବୁଝିକି ବୁଝେଇ ପାରିବା ପାଇଁ ତେବେ ଏଠି ଭାଇ ବଢ଼ିଆକେ ସବୁ ଡିଟେଲ୍ସ କହିଦେଲେ ଯେଉଁ ଆମର ହାମସାର ଆଉ ଏକ୍ସାର ଦୁଇଟା ଘୁଷୁରୀ ବିଷୟରେ ତେଣୁ ଯେଉଁମାନେ ଭାଇ ଚାହୁଁଛନ୍ତି କରିବାକୁ କେଉଁଟା ଆପଣ କହୁଛନ୍ତି ଏକ୍ସାରରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛନ୍ତି ଏକ୍ସାରରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେ ଭଲ। ତେବେ ଏକ୍ସାରରୁ ଆପଣମାନେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରନ୍ତୁ ଏଠି ଆପଣଙ୍କୁ ସରକାରଙ୍କ ତରଫରୁ ସବୁ ସହାୟତା ମିଳୁଛି ଯଦି କହିବା ସବସିଡ଼ି କ'ଣ ସରକାର ଦେଉଛନ୍ତି ସବସିଡ଼ି ତ ସେମିତି କିଛି ନାହିଁ ଯେଉଁଟା SC ST ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସେଇଟା ଆଭେଲେବଲ୍। ତେବେ ଏଠି SC ST ମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସବସିଡ଼ି ମଧ୍ୟ ଆଭେଲେବୁଲ୍ ଅଛି ତେବେ ଆଶା ଲାଗୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ ଏ ଭିଡ଼ିଓଟି ପସନ୍ଦ ଆସିଥିବ ଭାଇଙ୍କୁ ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ ସେ ତାଙ୍କ ମୂଲ୍ୟବାନ ସମୟ ଦେଇକି ଆପଣଙ୍କୁ ଏତେ କଥା କହିଲେ ଆଗକୁ ଏମିତି ଆପଣଙ୍କ ପାଇଁ ଇନଫର୍ମେଟିଭ୍ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇ ଆସିବି ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କୃଷି ଓଡ଼ିଶା 2021ରେ ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ଆମେ ରହିଲୁ ନମସ୍କାର।